कृपया सावधान रहे, सतर्क रहे, आसपास के लोगों को भी अलर्ट करें। अभी हमारे गांव में बहुत बड़ा घटना टला है, शॉर्ट सर्किट की वजह से खेत में आग लग गई है। शुक्रिया है कि वहां आसपास में कोई घर नहीं थी, नहीं तो आज हम लोगों को बहुत बड़ा घटना का सामना करना पड़ता। घटना की जानकारी होते ही तुरंत हम लोगों ने एक्शन लिया और इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट कॉल करके वहां से लाइट कटवाई। फिर हम लोगों ने कॉल किया फायर ब्रिगेड को, वो लोग भी तुरंत आकर आग को काबू किया। ऐसी घटना अगर हमारे आसपास में कहीं पे होती है तो हम लोगों को तुरंत अलर्ट होना चाहिए, तुरंत एक्शन लेना चाहिए, चाहे जैसे हो। अलर्ट रहिए, सावधान रहिए, सतर्क रहिए।